फाइनली दोस्तों हमारा काम हो गया है। अभी हम गैस का प्रेशर मेंटेन कर रहे हैं। अभी ये 5 के आसपास है, तो इसे मुझे 10 से 12 रखना पड़ेगा। और बढ़िया चल रहा है, कोई इशू नहीं है। अभी यहाँ हीटअप भी बढ़िया आ रहा है। एक बार कूलिंग देख लेते हैं। देखते हैं, कोई इधर चालू करके रखते हैं उसको। यहाँ तक आया है। अभी